ऊपर गीतांजलि। होप यू ऑल आर डूइंग ग्रेट। तो मैंने जैसे कि रिक्वेस्ट आ रही थी हिचकी चैलेंज, तो मैं खा के देखती हूँ। स्पाइसी है काफ़ी मेरे नूडल्स, और ये मैंने कम ही लिए हैं क्योंकि मैं इतना खा लूँ वही काफ़ी है। और ये है मोमो सॉस, जो कि आप सब जानते हैं ये वैसे ही बहुत स्पाइसी होती है। ये रखा है मेरा पानी, और ये भी रखा हुआ है क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा है कि ये पूरा ख़त्म होने वाला है आज, क्योंकि मैंने थोड़ी सी चेक की थी तो ये वैसे ही स्पाइसी बहुत है। और अब मैं इसमें ये ऐड करूँगी तो ये और भी ज़्यादा स्पाइसी हो जाएगी। तो भाई आप लोगों की रिक्वेस्ट थी कि हिचकी चैलेंज बनाइए, और हिचकी चैलेंज मतलब इसी खाने से जो हिचकियाँ आती हैं ना, थोड़ी सी टेस्ट वैसी ही की थी। तो मेरे को जो थोड़ी स्पाइसी लगी, ये पहले से स्पाइसी, और देन मैं इसमें डालूँगी, तो इसमें ऐड करूँगी मैं मोमो सॉस, जो कि वैसे ही बहुत स्पाइसी है देखने में। और इस समय ये गरम है ना, तो गरम चीज़ आप कोई भी खाओ तो स्पाइसी तो लगती है। तो मैं देखती हूँ मुझे हिचकी आती है कि नहीं आती। एक्चुअली मैं स्पाइसी चीज़ तो हम खाते रहते हैं हमेशा, तो मुझे ऐसा पता है, जहाँ तक मैं अपनी जानकारी बताऊँ तो ज़्यादा स्पाइसी खाने से मेरे आंसू आते हैं, लेकिन मुझे हिचकी नहीं आती। बट मैं ट्राई करती हूँ अगर आ जाए तो अब मैं इसमें ऐड करूँगी स्पाइस। और मैंने ये थोड़ी इसलिए ली है क्योंकि इसको वेस्ट करना मतलब पता नहीं क्या, क्योंकि ये मेरी बहुत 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 ही ज़्यादा मुझे ये पसंद है, तो मैं इसको वेस्ट नहीं कर सकती ज़रा भी, कि मतलब मैं इसमें सॉस और स्पाइसी ज़्यादा मिला दूँ तो फिर वो मेरे से खाते ना बने और मुझे फेंकनी पड़े, तो इसको नहीं फेंक सकती, सॉरी गाइस। तो मैंने ये थोड़ी सी ली है, इतनी मैं फिनिश करने की कोशिश करूँगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। लेट्स स्टार्ट करते हैं वीडियो। तो यहाँ पर मैंने ले ली है अपने नूडल्स, और अब इसमें मैं ऐड करूँगी मोमो सॉस। तो आप देख सकते हैं ये इतनी है, तो फिलहाल मैं इतनी बचा लेती हूँ, ये इतनी बची हुई है और इतनी मैंने डाल दी है। तो अब मैं इसको मिक्स कर लूँगी। पहली बात तो मुझे नूडल्स सादा ही अच्छी लगते हैं, मैं इसमें टमाटो केचप वगैरह कुछ नहीं डालती हूँ हमेशा। मुझे मुंह में पानी आ रहा है इसको देख के, बट पता नहीं है खाने के बाद खा पाऊँगी कि नहीं खा पाऊँगी। तो लो भगवान का नाम, ए प्रभु बचा लेना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आई थिंक मैंने ज़्यादा ही स्ट्राइक में ही मुझे ऐसा लग रहा है कि मैंने कुछ ज़्यादा मिला लिए, और मेरे आंसू आने वाले सेकंड वाली में। तो उस समय शायद चिली काफ़ी तीखी आ रही हैं। आई थिंक शुरू हो गई हैं, बट मुझे कभी आती नहीं है ज़्यादा स्पाइसी खाने से, बट पता नहीं। और अभी तो बहुत है। पूरी ख़त्म हो गई अब, और मैंने इसमें ऐड कर दिया। प्रभु बचा लेना इसके बाद तो। प्लीज़ गाइस ऐसे चैलेंज मत दिया कीजिए। ये इतनी है, और आप देख सकते हैं इसकी
मतलब इसमें सॉस किस तरीके से है, मैं चीटिंग नहीं कर रही हूँ। वो ये स्पाइसी सॉस थी तो वो भी मैं आपको दिखा देती हूँ। ये स्पाइसी है पूरी रेड, और ये मेरे को लग रहा है ये पहले से ज़्यादा तीखी होने वाली है क्योंकि इसमें नूडल्स कम है, सॉस ज़्यादा है। फर्स्ट टाइम ऐसा है जब नूडल्स देख के मुझे डर लग रहा है। चलिए मेरे नूडल्स तो ये बहुत ही ज़्यादा तीखी है, मेरी नाक में से पानी आने लगा। मुझे नहीं लगता कि मैं पूरी फिनिश कर पाऊंगी क्योंकि मुझसे नहीं हो रहा है। इतनी रह गई है और मुझसे खब नहीं रही है। मेरे आंसू आ गए हैं तो अब मेरे से तो नहीं खाते बन रहा। आपने मुझे चैलेंज दिया था, मैंने एक्सेप्ट किया, बट उससे ज़्यादा मुझे दुख इस बात का हो रहा है मुझे इतनी मेरी बेस्ट गई, मुझे फेंकनी पड़ेगी क्योंकि इससे ज़्यादा नहीं खाते बन रहा। और जितना मैं बात कर रही हूँ उतना और मुझे पेन हो रहा है क्योंकि बहुत ही ज़्यादा स्पाइसी थी। लास्ट वाली कुछ ज़्यादा स्पाइसी थी क्योंकि मैंने उसमें सॉस कुछ ज़्यादा ही मिला दी थी, तो मुझसे बोलते भी नहीं बन रहा है। आंसू आप देख सकते हैं। तो फर्स्ट टाइम ऐसा है जब मुझे मिर्ची लगी है। ऐसा मुझे मिर्ची लगती नहीं है क्योंकि मुझे लग रहा है नूडल्स पहले से भी स्पाइसी थी, देन मैंने उस पर और सॉस डाल दी तो और ज़्यादा हो गए। तो अब मुझसे बोलते नहीं बन रहा गाइस, तो आज मैं लास्ट में ज़्यादा नहीं बोल पाऊँगी। तो ये था मेरा वीडियो और ये था मेरा चैलेंज जो मैंने एक्सेप्ट किया और कंप्लीट भी किया। तो आई होप आपको पसंद आया होगा। पसंद आया होगा तो भर भर के लाइक करना, कमेंट करना एंड प्लीज़ फैमिली एंड फ्रेंड्स में ज़रूर शेयर करना। फेसबुक, इंस्टा एंड व्हाट्सएप पे जहाँ पर भी आप कनेक्ट हो अपने फ्रेंड या फैमिली से, आप वहाँ जाके मेरा वीडियो शेयर कर सकते हैं। और इसी तरह अपना साथ मेरे साथ बनाए रखें, मुझे सपोर्ट करें। तो मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय गाइस, लव यू, टेक केयर एंड हैव अ गुड डे।